आज माशाल्लाह मेरे पर भी सिर्फ एक स्टेटस भी लगा रहा हूँ और खलील गोश्त फार्म की तरफ से आपको शानदार ऑफर मिलने वाली है गुलाबी बकरियों की। हर बकरी मेरे पर भी गुलाबी नहीं होती। आज मैंने 50 जानवरों की लाड़ में से सिर्फ मैंने 12 जानवर छांटी के, जिसके अंदर एक ब्रीडर बकरा है और बाकी माशाल्लाह मेरे पर भी 11 बकरियां हैं। और जिस भाई को पूरा लाट चाहिए ना, 2,70,000 रुपये की पूरी लाट है फी बकरी, और आपको दे रहा हूँ 22,500 के हिसाब से। जब आप फार्म पे रखेंगे तो इंशाल्लाह लोग देखेंगे। जब आपकी 2 बकरियां तैयार होगी ना तो 2,70,000 रुपये की है। बाकी मेरे पर भी माशाल्लाह सारे का सारा माल आपको फ्री है। बाकी राब्ता नंबर स्क्रीन के ऊपर नजर आएंगे। वीडियो पसंद है मेरे पर भी लाइक शेयर जरूर करें।